आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप बहुत ज्यादा लकी इंसान हो। ऐसा इसलिए करोड़ों में एक दफा नेचर में ऐसा नजारा देखने को मिलता है। नंबर 1 पे है कुदरत का ये नजारा, जहाँ पर एक तरफ दिन है और दूसरी तरफ रात है। क्योंकि एक तरफ प्रॉपर दिन और दूसरी तरफ प्रॉपर रात होने की वजह से ये बहुत ही व्यू अच्छा लग रहा है। स्ट्रेट लाइन में बादल मौजूद है और दूसरी तरफ बादल है ही नहीं। ये है चाइना में मौजूद 7 सूरज। क्योंकि चाइना में एक अजीबो गरीब फिनोमेना हुआ था जिसकी वजह से आसमान में 7 सूरज देखने को मिले। लास्ट वाला कुदरत का ऐसा अजीम नजारा जो कि ठंडे एरिया में देखने को मिलता है, तो कहो सुभान।